नमस्कार दोस्तों। सर्दियों के मौसम में अधिकांश वात और कफ का प्रकोप ज़्यादा होता है। सर्दी जुकाम खांसी इससे छुटकारा पाने के लिए पीपली, सौंठ और काली मिर्च को समान मात्रा में लेकर चूर्ण बना लें तथा खाना खाने के बाद आधा चम्मच शहद मिलाकर चाट लें, या सर्दी है तो इसका काढ़ा बनाकर सेवन करें। धन्यवाद।